मुस्तफा देख ले, दर मुस्तफा देख ले, दर मुस्तफा देख ले। खुदा से यही एक दुआ है हमारी, ये अरमान ये हसरत दवा है हमारी, हुस्न की इंतहा यहाँ से बंद समाप्त कर ले। कहाँ जिस्म खाकी कहाँ जात नूरी, शराबों की छेद सितारों से दूरी। कहाँ जिस्म खाकी कहाँ जात नूरी, शराबों की जैसे सितारों से दूरी। जदम वो महबूब दावर, नहीं कोई दुनिया में उनके बराबर। उन्हें अपने जैसा बताने से पहले समंदर को कतरा दिखाने से पहले, उन्हें अपने जैसा बताने से पहले समंदर को कतरा दिखाने से पहले, जरा आईना देख ले। आज पूरी मोहब्बतों से सुने, मैं ये बंद फिर से पढ़ता हूँ। कहाँ जिस्म खाकी कहाँ जात नूरी, चराहों की जैसे सितारों से दूरी। वो नूरे मुजस्सम वो महबूब दावर, नहीं कोई दुनिया में उनके बराबर। या रसूलल्लाह, जिंदाबाद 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 आला हजरत आला। और हजरत ये बंद समाज कर लें, नबी के गुलामों के सामने, नबी की औलादों के सामने जो काबे की हैसियत है, उन लोगों से मैं ये बात कहना चाहता हूँ जो धड़ा धड़ सच्चे करते हैं। मैं चेयर पे बंद पेश करता हूँ। दरे मुस्तफा देख ले, गिलाफे हरम यूं बचाया गया है, 72 सरों से सजाया गया है। गिलाफे हरम यूं बचाया गया है, 72 सरों से सजाया गया है। कहीं सबूर ज़ैनब कहीं खूने असगर, कहीं कट गए हम सभी हैं पयंबर। अगर लुत्फ़ इश्क़े नबी देखना है, उरूजे हदे बंदगी देखना है, चलो करबला देख ले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मतलके आला हज़रत, उर्से हश्मती, उर्से मुशाहिदी, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, शहीदाए कर्बला, शहीदाए कर्बला, शहीदाए कर्बला।
غلافِ حرم یوں بچایا گیا ہے, 72 سروں سے سجایا گیا ہے, کہیں صبر زینب کہیں خون اصغر, کہیں کٹ گئے ہم شبیہِ پیمبر. اگر چلو کربلا دیکھ لے در مصطفیٰ دیکھ لے, پھر سے سنگ لائے پھر سے پڑھیے. غلافِ حرم یوں بچایا گیا ہے, 72 سروں سے سجایا گیا ہے, کہیں صبر زینب کہیں خون اصغر, کہیں کٹ گئے ہم شبیہِ پیمبر. اگر چلو کربلا دیکھ لے در مصطفیٰ دیکھ لے, اجالوں کی خیرات لیتے ہیں تارے, تصدق ہے جس پہ رنگ کے نظارے, تصدق ہے جس پہ رنگ کے نظارے, جسے لوگ کہتے ہیں کعبے کا کعبہ, کسی نے نہ دیکھا کبھی جے ستایا, وہی سرحد رحمت کبریا ہے, لکھا جس پہ عرش بری کا پتا ہے, خدا کی رضا دے. اور بس ایک بندہ اور ملاحظہ کر لیں, اعلیٰ حضرت اعلیٰ اور ایک بندہ اور سماعت کر لیں محبتوں کے ساتھ. مچلتا ہے دل میں مدینے کرما, عطا کر دے مولا زیارت کے ساماں, عطا کر دے مولا زیارت کے ساماں, وہیں درد دل سے رہائی ملے گی, گناہگار کو حق جمال عرش مولا دیکھا ہے, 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 نبیوں کے سلطان کا روضہ دیکھا ہے, نبیوں کے سلطان نبیوں کے
سلطان کا جمال نے عرش مولا دیکھا ہے. اور شعر سنیں, اشارے سے شاعری کرنے کی کوشش کی ہے, سماعت کریں. ان کی گلی کو چھوڑ کے جنت جائے گا. حضرات وہی راستہ جنت. ان کی گلی کو چھوڑ کے جنت جائے گا, ان کی گلی کو چھوڑ کے جنت جائے گا, ان کی گلی کو چھوڑ کے جنت جائے گا. آئینے میں اپنا چہرہ دیکھا ہے, آئینے میں اپنا چہرہ دیکھا. کیا کہنے ہیں, آئینے میں اپنا چہرہ دیکھا ہے, کیا لہ جائے بھائی. ان کی گلی کو چھوڑ کے جنت جائے گا, ان کی گلی کو چھوڑ کے جنت جائے گا, ان کی گلی کو اپنا چہرہ دیکھا ہے, عکس جمال عرش مولا دیکھا ہے. اور حضرات ہندوستان ہی نہیں ساری دنیا مانتی ہے. میں ایک شعر پیش کرتا ہوں, سماعت کر لیں. اس کو سمندر لو میں اپنے کیا لے گا, اس کو سمندر لوگ میں اپنے کیا لے گا, اس کو سمندر لوگ میں اپنے کیا لے گا. جی سر, جی سر, جی سر, جی جی. میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں حضرات. وہ تو جس حال میں رہیں گے میری طرف توجہ ہوگی. نہیں نہیں, جی جی جی, میں جانتا ہوں, لیکن ان کی توجہ آپ پر نہیں جانا چاہیے. ان کی توجہ کیا, بلکہ ان کی آنکھیں آپ پر رہیں, اور ان کا دل آپ پر رہے, اور ان کی نگاہ نگاہ. ان کی گلی کو چھوڑ کر جنت جائے گا, آئینے میں اپنا چہرہ دیکھا ہے, عکس جمال عرش مولا دیکھا ہے, اس کو سمندر لوگ میں اپنے کیا لے گا, اس کو سمندر لوگ میں اپنے کیا لے گا, جس نے میرے پاجا کا تاتا دیکھا ہے, جس نے میرے پاجا کا کاتا دیکھا ہے, عکس جمال عرش مولا دیکھا, اس کو سمندر لوگ میں اپنے کیا لے گا, اس کو سمندر لوگ میں اپنے کیا لے گا, جس نے میرے خواجہ کا کاتا دیکھا ہے. اور قسمت صاحب, ایک اور نئی ترکیب لگائی ہے میں نے شاعری میں, سماعت کریں. ان کے لیے رحمت کا جل بن جاتی ہے, ان کے لیے رحمت کا جل بن جاتی ہے, ان کے لیے رحمت کا جل بن جاتی ہے, جن آنکھوں نے گنبد خضرا دیکھا ہے, جن آنکھوں نے گنبد خضرا دیکھا ہے, اس کی نظر کو چاند ستارے کیا بھائیں, اس کی نظر کو چاند ستارے کیا بھائیں, جس نے میرے سرکار کا تلوار دیکھا ہے, نہ وہ قبا دل کے اندر ہے, نہ دنیا دل کے اندر ہے, نہ وہ قبا دل کے اندر ہے, نہ دنیا دل کے اندر ہے, نہ وہ قبا دل کے اندر ہے, نہ دنیا دل کے اندر ہے,
न दुनिया दिल के अंदर है, न उकबा दिल के अंदर है। बहुत आराम है जब से मदीना दिल के अंदर है। बहुत नारे तकबीर, नारे रिसाला या रसूलल्लाह, मसला के आला हजरत जिंदाबाद, नजीरे मिल्ला जिंदाबाद, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, उर्से नजीरी जिंदाबाद, उर्से नजीरी जिंदाबाद, हुजूर हामिद मिल्ला जिंदाबाद, जनाबे सकील अरबी जिंदाबाद। बहुत अच्छा सुनना। अगर आप हजरात में ऐसा ही सुनने का मूड बना रखा है तो मेरे अलावा आपको किसी शायर को या खतीब को बुलाना ही नहीं चाहिए था। मैं भी इतने अच्छे लोगों को रात भर सुनाना चाहता हूँ। भाई थोड़ा रिपीटिंग आप देखो। बहुत आराम है जब से मदीना दिल के अंदर है, न दुनिया दिल के अंदर है, न उकबा दिल के अंदर है। हमें अब कब्र की तारीकियों से डर नहीं लगता, हमें अब कब्र की तारीकियों से डर नहीं लगता, हमें अब कब्र की तारीकियों से डर नहीं लगता, हमें अब कब्र की तारीकियों से डर नहीं लगता। नबी के सब्ज गुंबद का उजाला दिल के अंदर है, नबी के सब्ज गुंबद का। हमें अब कब्र की तारीकियों से डर नहीं लगता, हमें अब कब्र की तारीकियों से डर नहीं लगता, हमें अब कब्र की तारीकियों से डर नहीं लगता। नबी के सब्ज गुंबद का उजाला दिल के अंदर है, बहुत आराम है जब से मदीना दिल के अंदर है। और हजरात दिल के अंदर का मफहूम यहाँ आप हजरात समाप्त कर लें। मेरे सरकार का बागी शिकारी छू न पाएगा। हजरात जो जाहिर है शिकारी उसी का शिकार कर सकता है। मैं शेर पेश करता हूँ। मेरे सरकार का बागी शिकारी छू न पाएगा, मेरे सरकार का बागी शिकारी छू न पाएगा, मेरे सरकार का बागी, मेरे सरकार का बागी शिकारी छू न पाएगा। अकीदे के परिंदों का ठिकाना दिल के अंदर है, अकीदे के। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उर्से नजीरे मिल्लत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अकीदे के परिंदों का ठिकाना दिल के अंदर है, बहुत आराम है जब से मदीना दिल के अंदर है। ख्याले गर्मी महशर से दीवानों को क्या मतलब। सुने हजरात, और बस मैं जानता हूँ कि बहुत अच्छा सुन रहे हैं, बस इस अच्छा सुनने में मेरा थोड़ा सा मूड बना दे, इंशाल्लाह मैं अपनी पिच पर आ जाऊंगा, तो बहुत देर तक अच्छे अच्छे शेर आप तक पहुंचाऊंगा।
ख्याल गर्मी महचर से दीवानों को क्या मतलब, ख्याल गर्मी महचर, ख्याल गर्मी महचर से दीवानों को क्या मतलब, तेरी यादों का एक मौसम सुहाना दिल के अंदर है, तेरी यादों तकदीर करो ना भूल गए, हालात का शिकवा भूल गए, तकदीर करो ना भूल गए, तकदीर करो शुक्वा भूल गए, इश्क नबी सदके तेरे, इश्क नबी सदके तेरे, हर ख्वाहिश दुनिया भूल गए। अच्छा मतलब है भाई, सुभान अल्लाह, इश्क नबी सदके तेरे, हर ख्वाहिश दुनिया भूल गए। हजरात, ये फैजान ख्वाजा निजामुद्दीन है कि मैं मुकम्मल तौर पर अपने आप को समझ रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ। हालांकि तीन रोज पहले मेरी तबीयत ऐसी थी कि मेरे आने में बड़ा मुजब्जब था, लेकिन ये करम है कि मैं हाजिर हो गया। ये माइक किसी तरह से मुझे सेट हो लेने दे इंशाल्लाह। मैं एक शेर पेश करता हूँ, समाज अब भूल गए कि रदीप का मैं रुख बदलता हूँ। समाज हर ख्वाहिश दुनिया भूल गए, किस मुंह से अपने हज के वस मांगेंगे खुदा से जन्नत जो, किस मुंह से अपने हज के वस, किस मुंह से अपने हज के वस मांगे मांगेंगे खुदा से जन्नत जो, काबे में नमाजें पढ़ते रहे और गुंबद खजरा भूल गए, काबे में। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जनाब शकील आरफी, अवामे अहले सुन्नत। बहुत अच्छा शेर भाई, क्या कहते जी, पूरी बेदारी से सुने, मैंने बहुत कीमती शेर पढ़ा है, समाप्त करें। किस मुंह से मांगेंगे खुदा से जन्नत जो, काबे में नमाजें पढ़ते रहे और गुंबद खजरा भूल गए, इश्क नबी सदके तेरे। और शेर सुनिए, करबला का शेर समाप्त कर लें पूरा, मैं दावे के साथ शेर पेश करता हूँ, समाप्त कर लें। वो मुंबई हुस्न इबादत है, इस्लाम है उनकी विरासत में, वो मुंबई हुस्न इबादत है, वो मुंबई हुस्न इबादत है, इस्लाम है उनकी विरासत में, वो मुंबई हुस्न इबादत है, इस्लाम है उनकी
विरासत में किस काम के, किस काम के रोजे नमाज अगर शब्बीर का सजदा भूल गए, किस काम के रोजे नमाज शब्बीर का सजदा भूल गए। किस काम के रोजे नमाज अगर शब्बीर का सजदा भूल गए, इश्क नबी। और रिहान भाई कहीं तशरीफ रखते हो तो उनकी जानिब से ये शेर और इस कमेटी के तमाम लोगों की जानिब से, इसलिए कि ये लोग बहुत मोहब्बत करते हैं मुझसे। कभी कभी ऐसा हो जाता है कि मैं इस प्रोग्राम में नहीं आ पाता। जी जी, मैं जानता हूँ कि आप नहीं जाएंगे। कभी कभी ऐसा होता है कि नहीं आ पाता हूँ, तो ये लोग कभी मुझसे कोई ऐसा लहजा अख्तियार नहीं करते कि मोहब्बत में कहीं से कोई कमी आ जाए। और उड़ीसा के तमाम लोगों को मैं ये बात कहता हूँ कि मैं दुनिया की बात नहीं जानता, ये बात अपने जहन में महफूज कर लें। बुजुर्गों के बुजुर्गों का मानने वाला इस प्रोग्राम में ये वादा करता है कि कभी भी मैं जानबूझकर ऐसा नहीं होता ना हूँ। जब कोई खुदा की तरफ से ऐसी मजबूरी होती है, आप जाना नहीं होता, तब ऐसा होता है कि नहीं, मैं पहले से बता देता हूँ। और चाहिए उन हजरात को ये कि वो जरा सा नरमी से काम लें दीगर लोगों से, इसलिए कि कभी कभी इत्तेफाक है रोज सफर करने वाले बीमार होते हैं, तमाम मसाइल हैं, ये मशवरा, वरना सारे लोग कोई दिन ऐसा आएगा आना छोड़ देंगे। ये मशवरा है, बाकी आप लोगों की मर्जी। मैं एक शेर पेश करता हूँ, रियान भाई शेर समाप्त करें। हर जख्म से खुशबू आती है, हर गम का मदावा होता है, हर जख्म से खुशबू आती है, हर जख्म से खुशबू आती है, हर गम का मदावा जन्नत के लिए लड़ने वालों, जन्नत के लिए लड़ने वालों, क्या शहर मदीना भूल गए, जन्नत के लिए लड़ने वालों, जन्नत के लिए क्या शहर मदीना भूल गए। कारून की दौलत मिल जाए लेकिन ये हमारा ईमान है, कारून की दौलत है उनका जीना जो सरकार पे मरना भूल गए, बेकार किया तो ऐसा लगा ये घटा कुछ में रहा वो भी
रात गए कुछ मैं नहाए वो भी दिन रात गए Yeah.
की इतनी रात गए। ये बात सच है कि जब कोई शख्स दुनिया में नेक औलादें छोड़कर के जाएगा तो वो जितने भी अच्छे काम करेंगे उसका सवाब उसकी रूह को भी अल्लाह अपने महबूब के सबसे पहुंचाएगा, जिनके आप देख रहे हैं। लेकिन गम जो है वो एक अजीब शय है। मैं समझता हूँ कि ये गम भी करबला वालों का सबका है। मैं यहाँ अक्सर आता हूँ मौलाना साहब के गलत करने पर और देखता था कि बस वो दुकान में बैठे हैं, कभी वहाँ बैठे मौलाना साहब नहीं गए होंगे, उससे बात करते रहते हैं। तो इस हवाले से ये अंगराई होगी इतनी रात गए दर के दिले थी मार के साथ जिक्र गए कौन करो दर के दिले दिखिर गए तो नैन करो चलने लगी गम की पुरवाए वो रात चलने लगी गम की पुरवाए वो इतनी रात गए दिल में इतनी सहमे सहमे शाम के पे सहमे सहमे शाम के पेड़ खामोशी की चादर ओढ़े सहमे उगने लगे इस्लाम के पेड़ वाह वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बहुत खूब भाई वाह क्या कमाल शायरी है वाह उगने लगे इस्लाम के पेड़ जिंदाबाद। और सदर इस कमेटी के सदर जी उन्होंने अपनी मोहब्बतों से नवाजा। अच्छा अच्छा और ये सब कमेटी वालों के लिए मैं एक बात कह रहा हूँ कि ये जो कलाम मैं पढ़ रहा हूँ आज नहीं तो कम से कम 10-20-25 साल के बाद 30 साल के बाद ये कहेंगे कि ये कलाम हमारे यहाँ पढ़ा गया। अभी ये किस हद तक पहुँच रहे मैं नहीं जानता लेकिन आप सुनिएगा इंशाल्लाह ये कलाम कहाँ तक पहुँचा उगने लगे इस्लाम के पेड़ मौलाना साहब शेर सुन लीजिए अता हो करम अल्लाह दस्त नबी के लम्स की रहमत क्या कहना अल्लाह की रहमत क्या
जिसने खाई अजुआ खजूरे, जिसने खाई अजुआ खजूरे, भूल गया बादाम के पेड़। ऑल इंडिया नातिया मुशायरा, भूल गया सरजमीन तो रही, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत नारे जनाब शकील आरफी साहब कुमला, नारे रिसाला, माशाल्लाह, वाह रे भाई वाह, आज खाई अजुआ खजूर, भूल गया बादाम के पेड़, भाई वाह, भूल गया करम। ये शेर हमने मदीने शरीफ जाने से पहले ये नात कही थी और इसमें ये शेर हुआ था। वहाँ जाकर के देखा तो कोई एक पेड़ नजर नहीं आ रहा था, सिर्फ खजूरों के दरख्त नजर आते थे, लेकिन एक जगह ऐसी थी जहाँ मेरा ये शेर सच हो गया। मैं शेर पहुँचाता हूँ। भूल गया बादाम के पेड़, मीठा मीठा जिक्र वहाँ का, मीठे फल और फुलवारी, मीठा मीठा जिक्र वहाँ का, मीठे फल और फुलवारी, शहरे नबी में लगते होंगे नींब भी दे, शकील भाई क्या बात है भाई, हालात का बहुत अच्छा शेर चाहता हूँ समाप्त करने आता हूँ। मन सब के लालच में फंस कर दीन के टुकड़े मत कीजिए, मन सब माशाल्लाह, दोबारा पढ़िए भाई वाह, इस बंद का जवाब नहीं भाई, माशाल्लाह भाई, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, हक अदा कर दिया भाई आपने, माशाल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह, काम के पे। और अहले हकीकत की जबान में एक मैसेज आप तक पहुंचा रहा हूं, समाप्त कर ले। अब आज के बाद ये लापरवाही नहीं होगी आपसे, मैं शेर पहुंचाता हूँ। कहा है, खाओ खजूरे शहर नबी की, गुठली की ताजीम करो, क्या पैगाम
جنت میں انعام کے پیر تم کو یا شہر ہے سبحان اللہ کے بدلے جنت میں جواب نے شکیل بھائی واہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہم ہے شکیلا سبحان اللہ سبحان اللہ ہم ہے شکیلا کا سنا ہم پہ خدا کی رحمت ہے ہم ہے ہر نفس خزاں کی زد میں تھے حاصل بہار ہو گئے حاصل بہار ہو گئے حاصل بہار ہو گئے ہر نفس خزاں کی زد میں تھے حاصل بہار ہو گئے ہر نفس خزاں کی زد میں تھے حاصل بہار ہو گئے ہر نفس خزاں در پہ بھیک مانگ کر لوگ تاجدار ہو گئے ان کے در نعرہ تکبیر نعرہ رسالت الصلاۃ والسلام کانفرنس عوام اہل سنت ان کے در پہ بھیک مانگ کر لوگ تاجدار ہو گئے لوگ تاجدار ہو گئے ہر نفس فضا کی زد میں دے حاصل بہار ہو گئے ان کے در مانگ کر لوگ تاجدار ہو گئے اور حضرات میں شعر پیش کر رہا ہوں حضرت کی جانب سے یہ شعر سماعت کر لیں حضرات مولانا صاحب نے فرمایا ابھی بدایوں شریف یقیناً علم و ادب کا گہوارہ رہا ہے پورے ہندوستان نے وہاں سے تہذیب کی بھیک لی ہے میں ایک شعر پیش کرتا ہوں مصطفیٰ نبی کے واسطے چشمے انتخاب ڈال دی ریحان بھائی شیر سنیں آپ مصطفیٰ نبی کے واسطے
چشم انتخاب ڈال دے چشم انتخاب ڈال دے مصطفیٰ نبی کے واسطے چشم انتخاب ڈال دے مصطفیٰ نبی کے واسطے چشم انتخاب ڈال دی قتل کرنے آئے تھے عمر اور خود شکار ہو گئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت الصلوۃ والسلام کانفرنس جناب شکیل عرفی مصطفیٰ ندی کے واسطے چشم انتخاب ڈال دی چشم انتخاب ڈال دے مصطفیٰ ندی کے واسطے چشم انتخاب ڈال قتل کرنے آئے تھے عمر اور خود شکار ہو گئے ان کے در پہ بھیک مانگ کر لوگ تاجدار ہو گئے لوگ تاجدار ہو گئے لوگ تاجدار ہو گئے جس بزرگ کے ماننے والے ہوں میں سب کی نظریں شیئر کرتا ہوں میں نے رب کا ایک طریقہ نکالا ہے سماعت میں حضرت کے قدموں کے صدقے میں شیئر پیش کرتا ہوں فکر قبر و حشر وہ کرے جو کسی کے ہو نہیں سکے فکر قبر و حشر وہ کرے جو کسی کے ہو نہیں سکے جو کسی کے ہو نہیں سکے فکر قبر و حشر وہ کرے جو کسی کے ہو نہیں سکے فکر قبر و حشر وہ کرے جو کسی کے ہو نہیں سکے ہم تو عافیت کے واسطے خاک پائے یار ہو گئے ہم تو اور ایک شعر اور سماعت کرنے میں جانتا ہوں کہ اس شعر پر آپ نے میری محنتوں کا مکمل جواب نہیں دیا لیکن میں اس بات جب کبھی یہاں حاضر ہوں گا تب تک آپ حضرات اس شعر کی انتہا تک پہنچ چکے ہوں گے ہم تو عافیت کے واسطے خاک پائے یار ہو گئے اس کی عظمتوں کے سامنے ہر بلند چیز پست ہے اس کی عظمتوں کے سامنے ہر بلند چیز پست ہے جس کے نقش پا کے حسن پر مہر و مال سار ہو گئے ان کے در مانگ گئے اور مقطع دعاؤں کے ساتھ سماعت کر لیں اس کے بعد انشاءاللہ میں منقبت کے شعر آپ حضرات تک پہنچاؤں گا اگر حکم ہوگا اور اگر ایک ہی کلام پڑھنے کا جہاں تک معاملہ تو میں اپنی جگہ لے لوں گا اے شکیل کائنات میں کوئی پوچھتا نہ تھا ہمیں کوئی پوچھتا نہ تھا ہمیں
कोई पूछता न था हमें से उनके मदहा बने जाने इंतजार हो गए जब उनके मदहा बने जाने इंतजार हो गए उनके दर पे भीख मांग कर लोग ताजदार हो उनके बेटों की अगर प्यास बुझाता पानी उनके बेटों की अगर प्यास बुझाता पानी उन पानी आला हज़रत ज़ालिमों तुमको इशारों पे न चाहता पानी। अब मैं एक इस कदर अच्छा शेर पढ़ रहा हूँ कि जो जो शख्स यहाँ यहाँ से लेकर के वहां तक सब सुननी है सवाला हजरत के मानने वाले हैं। मैं एक शेर पढ़ता हूँ, यकीनन मुझे उम्मीद है पेश करता हूँ आपके हवाले से। ये हाजी शफीउल इस्लाम साहब की जानिब से एक तोहफे के तौर पर एक शेर आप जिनके लब साकिए कौसर की जबां चूसे हो जिनके लब साकिए जिनके लब अल्लाहु अकबर या रसूलल्लाह जिंदाबाद आला हजरत ताज़े शरीयत जिनके लब साकिए कौसर की ज़बां चूसे हो जिनके लब कैसे पी लेते वो बेदीनों का झूठा पानी कैसे पी ते वो बेदीनों का झूठा पानी। और एक शेर सुने, हम लोग सफर करते हैं, आज 25 से 30 रुपए लीटर तक एक बोतल पानी खरीदना पड़ रहा है। इस बात को इस महंगाई के हवाले से जहन